ये है हाथी को उड़ा ले जाने वाली चिड़िया। जी हाँ, अक्सर कहानियों में एक ऐसी चिड़िया का जिक्र आता है जो आदमी ही नहीं बल्कि हाथियों को भी उड़ा ले जाया करती थी और ये चिड़िया मुंह से आग भी उगलती थी। इसे चनगुल चिड़िया कहा जाता था। कुछ लोग इसे शहदुल या ओकाब नाम से भी जानते थे। ये रूस में पाई जाती थी। चनगुल चिड़िया काफ़ी विशाल होती है। चीन के लोग इसे ड्रैगन भी कहते हैं। चाइना के लोग मानते हैं ये 400 साल पहले धरती पर पाई जाती थी, लेकिन आज ये सिर्फ तस्वीरों में देखी जाती है। ऐसी ही जानकारियों के लिए आप हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करना ना भूलें।